ये एलजी का 4 साल पुराना फ्रिज, इसमें अभी पावर दिए हैं तो सिर्फ लाइट बल्ब ही जल रहा है, कूलिंग नहीं करता है। और इसमें स्टेबलाइजर में भी वोल्टेज जो है सही बता रहा है, 210-20 आ रहा है। इसके प्लग में जब कंटिन्यूटी चेक किया तो यहाँ से कंप्रेसर तक कनेक्शन जा रहा है। रिले को भी खोल के चेक किया, रिले ओवरलोड दोनों ही सही बता रहा है। अभी हम मीटर को टेस्ट करने के बाद कंप्रेसर में जब लगा रहे हैं तो यहाँ पे हमारा जो है कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है, किसी पॉइंट में बता रहा है, किसी में नहीं बता रहा है, यानी कंप्रेसर का फॉल्ट है। इसमें जो कंप्रेसर का तीनों टर्मिनल्स है उसके बीच में कॉमन और रनिंग वाले में कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, जबकि कॉमन से स्टार्टिंग वाले में आ रहा है। तो कुल मिलाकर ये कंप्रेसर जो है ख़राब हो चुका है, तो बदलना ही पड़ेगा, तभी जाके ये सही होगा। तो इसको ऑर्डर लगाते हैं और फिर जब आ जाएगा तो इसको लगाया जाएगा।